हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रिलिंटस सिरप के बारे में। जानेंगे इसे बनाने के लिए कौन सी मेडिसिन मिलाया गया है और बात करेंगे ये किस बीमारी में यूज करना है, कितना डोजेस लेना है और बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट की और क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा देखना और साथ ही हमारे चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को एक सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इस सिरप के कंपोजिशन के बारे में कि इसमें कौन सी मेडिसिन मिलाया गया है। इसमें डेक्टोमेथासेन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg मिलाया गया है। क्लोरोफेनेरामाइन मिलिरेट 2.5 मिलीग्राम मिलाया गया है और गयोफेनेसिन 50 मिलीग्राम प्रति 5 ml मिलाया गया है। एमोनियम क्लोराइड 60 मिलीग्राम प्रति 5 ml मिलाया गया है। इन सभी का यूज सूखी खांसी और यदि बलगम खांसी आ रही है, बलगम खांसी के साथ बलगम आ रही है, या आँख नाक से पानी बह रहा है, या शरीर में इचिंग की समस्या हो रही है, तो इसमें इस सिरप का यूज किया जाता है। दोस्तों, खांसी दो प्रकार की होती है, सूखी खांसी या खांसी के साथ बलगम आ रहा है तो इस सिरप का यूज करें। बहुत ही अच्छी एवं असरदार सिरप है। इसका यूज सूखी खांसी और बलगम खांसी की यूज करने के लिए होता है। इसके यूज से 3 से 4 दिन में आराम मिल जाता है। या सीने में जकड़न की समस्या है, या शरीर पर खुजली हो रही है, या आँख और नाक से पानी आ रहा है, तो इस सिरप का यूज करें। इससे जल्दी आराम हो जाता है। बात करें इसके उपयोग की तो दिन में 2 से 3 बार डॉक्टर इसको यूज करने के बारे में बताते हैं। इसे 10 ml डॉक्टर लेने के 5 से 10 ml डॉक्टर से लेने की सलाह देते हैं। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट की तो इसका यूज करने से आपको नींद आ सकती है, पलटी हो सकती है, या पेट खराब हो सकता है, डायरिया की समस्या हो सकती है। ये सभी समस्याएं दिख सकती हैं। अगर ये सभी समस्याएं दिखे तो इसका यूज बंद करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से संपर्क करें। दोस्तों, हर वीडियो में बताते हैं यह वीडियो केवल नॉलेज के लिए बनाई गई है। वीडियो देखकर मेडिसिन का यूज ना करें। अगर आप करते हैं तो आप स्वयं जिम्मेदार होंगे। इसलिए वीडियो देखकर दवा ना खरीदें और यूज ना करें। डॉक्टर की सलाह पर ही मेडिसिन का यूज करें। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाली वीडियो की जानकारी आपके चैनल पर सबसे पहले पहुंचेगी। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नई वीडियो में।